चाय बना लेते हैं। हाँ, इसका वो कहाँ है? ये प्लग है ना। प्लग लगाओ, प्लग इन करो। रुको जरा, ये करता है ऐसा। ये क्या है? ओ ऐसा है। अभी अरे किसी ने अभी ऑन नहीं करना। अरे यार रुको रुको, मैं पकड़ लेता। हाँ। घुसा के देखो। इट शुड बी पॉसिबल। होना तो चाहिए पॉसिबल, तो से अभी निकाला था। अरे यार लग तो नहीं रहा है। बहुत तेज घुसा दो एकदम। ट्राई करेंगे अब इसको घुसाने में। नहीं रही तो। चलो, तो हमने फाइन कर लिया। एक पेंसिल दिखी तो हमने ऐसे ही कर लिया। अभी ऑन नहीं करना। ओके, तो पहले आप केटल डाल देते हैं केटल डाल दो और फिर पानी पानी लेके आओ। यस ये मैं डाल रहा हूँ। ये भी अब केटल में हम पानी डालेंगे। चाय बना रहे हैं बताओ आज जरा। ये भी पहले आप कप तो लो, कप में मेजर करेंगे। कितनी कप बना रही हो चाय? तो आप तो न करिए। कितना कितना कप पियेंगे? इतना आधा आधा, थोड़ा सा और ले लो। डालो, पोर इट। चलो। हाँ, एक और कप, 2 कप बनाना है ना। बस इनफ। चलो और अब केटल का ऑन करो। ऑन बटन ऑन। ये देखिए केटल और ऑन अब वो हो गई है। ऑन हो गई है। अब हम इसमें मिलाएंगे। अपनी वो टी पैक डाल देंगे। डालो डालो पानी में और चलो। उसका टैग बाहर। वेरी गुड। नाउ अनदर टी पैक। इज इट? ये देखिए बॉईल होने लग गया है। यूवी ने चाय बनाना सीख लिया है। ये देखिए कितना अच्छा बॉईल हो रहा है। तो मैं अब इसमें डालेंगे हम क्रीम। डेयरी वाइटनर। डेयरी वाइट में ये है दिखाइए। एवरडे की एवरीडे की डाल दो। बहुत टेस्टी होता है ये खाने में। खाने में टेस्टी हो रहा है क्या? वाया है मीठा है। डाल दो। यू कैन पोर 1। बाप रे। चलो अब मम्मी करेंगी ये पोर, क्योंकि मुझसे एक्सीडेंटली स्पिल हो गया, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्म है। काफ़ी अच्छे से बॉईल हो गया है पानी। अब इसको मैं जो है बाकी का बस कप में निकाल के ही बनाऊंगी चाय। इसको ये वाले बटन पे कर दो, ये वाले इस बटन। हाँ, तो ये देखो ओके। इस साइड से ये मेरी। अच्छा, टी बैग तो लेफ्ट ही हो गया। टी बैग हटाओ। शुगर डालनी है अभी थोड़ी। शुगर भी डलेगी ना। ये देखो कैसी चाय बनी, बहुत ही बढ़िया। फिर ब्लैक है। ब्लैक है। अभी वो डेयरी वाइटनर डालेंगे ना। आई विल पोर सम। खत्म। शुगर अब डलेगी इसमें शुगर सबसे पहले डेयरी वाइटनर। ओके, डालो। चाय बन रही है टेस्टी। अरे खुल क्यों रहा है? अरे खुल रहा है। हाँ खुल गया। आधा थोड़ा। हाँ। ये और ये पूरा का पूरा। अब चम्मच है अपनी, ये होता अब है। मैं डालूंगी इसमें शुगर, जो कि सल्फर फ्री भी शुगर है इसमें, और शुगर फ्री वाली भी है। बाकी कॉफ़ी भी है, वो मैं बाद में पीऊंगी। ग्रीन टी भी है। हाँ, लेकिन अभी मैं वो सल्फर फ्री वाली। ग्रीन टी तो कोई नहीं पीता। अब मैं ये पीऊंगी सल्फर फ्री वाली। ये मैंने डाल दी पूरी की पूरी शक्कर। और अब मिलाना है। अब आप अपने वाले ये टी बैग को हटा दो।
डेयरी वाइटनर से कितना वाइट हो गया देखो। कंपैरिजन ये देखिए, ये चाय जिसके अंदर डाला है डेयरी वाइटनर और ये चाय जिसके अंदर नहीं डाला है, बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस है। स्मेल बहुत अच्छी आ रही है वैसे तो। तो यहाँ पर हमारी चाय बन के एकदम रेडी हो गई है आ, और अब हम इस चाय को पियेंगे बिस्किट के साथ।